घने जंगल में तेज बारिश हो रही थी। बिजली चमक रही थी। एक बड़े पेड़ के नीचे एक छोटा सा बंदर पैदा हुआ। उसका नाम था पंच। पंच बहुत कमजोर था। उसकी आंखें बड़ी बड़ी और मासूम थीं। वह अपनी माँ से चिपक गया और धीरे से बोला, माँ, मुझे मत छोड़ना। पंच की माँ उसे देखती है। वह घबराई हुई थी। कुछ पल रुकने के बाद वह पंच को वहीं छोड़कर जंगल के धुंध में गायब हो जाती है। पंच रोते हुए हाथ बढ़ाता है। माँ, रुक जाओ, मैं अकेला हो जाऊंगा। लेकिन माँ पीछे मुड़कर नहीं देखती। सुबह होती है। बारिश रुक चुकी है। पंच ठंडी जमीन पर अकेला बैठा है। कुछ बड़े बंदर उसे देखते हैं। एक बड़ा बंदर कहता है, ये हमारा नहीं है। पंच चुपचाप सिर झुका लेता है। पंच दूसरे बच्चों के साथ खेलने की कोशिश करता है, लेकिन वे उसे धक्का दे देते हैं। एक छोटा बंदर कहता है, तेरी माँ तुझे छोड़कर चली गई। पंच की आंखों में आंसू भर जाते हैं। वह धीरे से कहता है, मेरी माँ वापस आएगी। जंगल के किनारे चलते चलते पंच को मिट्टी में पड़ा एक भूरा टेडी बियर मिलता है। वह उसे उठाता है। उसे ऐसा महसूस होता है जैसे किसी ने उसे प्यार से छुआ हो। वह धीमे से कहता है। पंच उस भालू जैसे टेडी को जोर से गले लगा लेता है। उस दिन से वह उसी टेडी को अपनी माँ मान लेता है। पंच पेड़ पर चढ़कर केला तोड़ता है। माँ, पहले आप खाओ, फिर मैं खाऊंगा। फिर वह खुद खाता है। रात होती है। चांद की रोशनी जंगल में फैल जाती है। पंच टेडी को कसकर गले लगाकर सो जाता है। अब मुझे माँ। डर नहीं लगता। अचानक तेज तूफान आता। हवा और बारिश बहुत तेज हो जाती। तेज हवा में टेडी पंच के हाथ से छूटकर नदी में गिर जाता है। पंच जोर से चिल्लाता है, माँ, मैं आपको दोबारा नहीं खो सकता। और वह बिना सोचे नदी में कूद जाता है। तूफान रुक जाता है। सुबह की सुनहरी धूप फैलती। पंच भीगा हुआ बाहर आता है। अपनी टेड़ी को सीने से लगाकर। उसकी आंखों में आंसू हैं, लेकिन चेहरे पर सुकून है। वह धीरे से कहता है, माँ कभी छोड़कर नहीं जाती, चाहे वो टेड़ी ही क्यों न हो। दूर खड़े दूसरे बंदर यह सब देखकर भावुक हो जाते हैं।